Sorry. यहाँ भी अच्छे प्लेयर हैं, एक अच्छे ऑलराउंडर के रूप जीतना है तो इंडिया जोन में नहीं, 6 के जोन में ही करना होगा।
गाइस काफ़ी मज़ा आया, काफ़ी खतरनाक एक्सपीरियंस था। ठीक है, तो चलो चलते हैं। ये देखिए आता है मराठी में बात करते हैं। पानी क्या बन जल्दी आवा आज मैं मिल रहा हूँ सुपर स्टार अमिताभ बच्चन से ब्लॉग में नहीं है चलो चलो रे भाई अच्छा है आपका